सिलेंडर की संख्या 3 HP, कैटेगरी 50 HP, सीसी क्षमता 3067 सीसी, इंजन रेटेड RPM 2100, कूलिंग वाटर कूल्ड, एयर फिल्टर आयल बाथ टाइप विद प्री क्लीनर, PTO HP 40.8। अगर आप ट्रैक्टर पर थ्रेशर चलाना चाहते हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि आपका ट्रैक्टर थ्रेशर को चलाने के लिए कम से कम 50 HP 55 HP का होना बहुत जरूरी है। यदि आपको जानकारी सही लगी है तो आपको नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को जरूर दबाना चाहिए।